Engineering Model in this school. Today we are going to start chapter number 2, more about animals, locomotion and center. In previous video, you have understood movement of animals and kinds, different kinds of center of animals. Okay, today we are going to discuss about nest of birds. Nest of birds. Okay, so student, nest of birds, different bird make different types of nest. Okay, different type of picture of nest given in your textbook. Okay student, please look at the picture. First, nest of beaver bird. Second, nest of tailor bird. Nest of hummingbird. Nest of bear eagle. Beaver building are there and hexagonal cells in the beehive. Okay student, now first tailor bird. First bird, a small bird build nest with grass and hay. छोटे छोटे जो bird होते हैं वो अपने nest को grass और hay से तैयार करते बनाते हैं. Okay, bigger bird such as eagle and vulture make their nest to high tree. बहुत ऊंचे पेड़ पर बनाते हैं अपना ये nest. Okay, क्यों? Eagle are twig and pieces of sticks. Eagle जो होता है वो अपने nest को बनाने के लिए किसका यूज करता है? Twig. Twigs means होती है tinea, जो हमारे branches होते हैं. And pieces of stick, okay, and stick ke pieces to build the nest ko banane ke liye. Tailor bird stitch leaves together to build a nest. Aur tailor bird jo stitch karta hai wo kya karta hai? Leaves ko, ek saath leaves ko stitch karke slide karke aur apne nest ko bana leta hai. Look at the picture in your textbook. Tailor bird, nest of tailor bird. Okay student, next beaver bird. Beaver bird build a dome shaped nest with a log. वो beaver bird जो अपना nest बनाता है, उसका shape कैसा होता है? उसके tunnel like entrance. उसका जो प्रवेश होता है, अंदर जाने का, वो कैसा होता है? Tunnel की जैसा होता है और लंबा होता है. Okay, next beaver bird strong. Big and hang from branches of a tree. इसका जो नेस्ट होता है वो लटकता है branch of tree, from branch of tree, tree के branches. Okay, it use grass and twig in end of the nest. नेस्ट के एंड तक वो किसका यूज करता है? Twig and grass से ही अपने नेस्ट को तैयार करता है. Okay student, nest is very cleverly woven. नेस्ट को बहुत ही अच्छे से वो बोवन करता है. बोवन मीन्स बुनना. एंड अफ्रीकन बीवर बर्ड डज नॉट बी, वो बीव नहीं करता, बट टाइम नॉट टू बिल्ड हर अपने नेस्ट को बिल्ड करने के लिए नॉट को टाई करता है, बांधता है. ओके स्टूडेंट, सो सम इम्पोर्टेंट पॉइंट राइट हियर. First, important point. First, eagle and vulture, eagle and vulture,
dash on hiking. On hiking. Okay, next. Eagle used pieces of sticks to build a nest. Next point. The tailor bird leaves together to build a nest. Okay, friends. Okay, friend. Next topic. Nest is buried inside from the tent. Nest जो होते हैं छोटे-छोटे और बड़े साइज छोटे-बड़े साइज में होते हैं. कोई nest छोटा होता है, कोई बड़ा होता है. Okay. Thimble size nest to the hummingbird. Okay. Next. Ostrich. The ostrich and the wood pigeon. Ostrich and wood pigeon make the simplest nest. Okay, student. Their nest just stretch a hollow in the earth or sand and they lay their eggs in it. Ostrich कैसा अपना बनाती है? Ostrich और pigeon, wood pigeon जो ने अपना nest, simplest nest बनाई है, simple nest बनाती है. और पहले क्या करती है वो? Sand और earth में क्या करते हैं? स्क्रैच करके हॉलो बनाते हैं और वहां अपने एग को रखते हैं. ओके, अंडे को देते हैं. ओके,
तो नेक्स्ट होम्स ऑफ अदर एनिमल्स, दूसरे एनिमल्स में भी होम्स होते हैं। यस, तो नेक्स्ट जैसे कि स्क्वायरल्स, रैट्स एंड अदर वाइल्ड ग्रो बूर विद देयर शार्प फ्रंट टीथ एंड यूज द पीसेस ऑफ बिल्ड देयर होम्स। जो स्क्वायरल और रैट्स और अदर एनिमल्स होते हैं वो अपने सामने की टीथ को यूज करते हैं क्या करने के लिए, पीसेस ऑफ बिल्ड देयर होम, उसकी लकड़ी को काटने के लिए, ग्लो करने के लिए। लकड़ी को ग्लो करते हैं और उसके जो पीसेज होते हैं उससे वो अपने होम को बिल्ड करते हैं। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट बीवर इज द बेस्ट इंजीनियर। बीवर क्या है, एक अच्छा इंजीनियर है। ओके, इट कैन ग्लो एंड कट डाउन ट्री नियर अ रिवर एंड बिल्ड अ डैम अक्रॉस द रिवर। ये क्या करता है कि बीवर रिवर के ऊपर बने डैम, रिवर के ऊपर डैम बना होता है, इसके पास की जो पेड़ की जो लकड़ियां होती है उसको वो काट कर, बीवर जो है उसको काटता है और अपने लॉज को बनाता है। ओके, अपना जो होम होता है उसको बनाता है। ओके, डैम के नीचे। ओके स्टूडेंट, सो बीवर हाउस इज कॉल्ड लॉज। क्या कहते हैं उसके लॉज को, हाउस को लॉज कहते हैं। एंट्रेंस टू द बीवर्स लॉज इज सेफ अंडर द डैम, इसलिए डैम के नीचे का जो है, डैम के नीचे बीवर का जो लॉज होता है वो सेफ रहता है, सुरक्षित रहता है। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट बस बस यूज मड एंड थिन फाइबर ऑफ वुड टू मेक द पेस्ट एंड स्प्रेड इट आउट सीट्स। ओके, बस बस मीन्स होती है ततैया। ओके, तो बस जो होती है वो क्या करती है, पेस्ट को बना, पेस्ट को क्या करती है, पेस्ट को बनाती है किससे, जो पेस्ट होता है पेस्ट को बनाती है लकड़ी के पतले पतले फाइबर से, थिन फाइबर से और मन से। बास्क जो होती है वो पेस्ट कैसे बनाती है, पेस्ट को बनाती है, पेस्ट के लिए बनाती है छोटे छोटे फाइबर और मड से, और उसको क्या करती है फिर, और चादर की तरह उसे फैला देती है, स्प्रेड आउट कर देती है, लाइक सीट ऑफ पेपर, जैसे कि सीट का एक पेपर होता है उसकी तरह वो स्प्रेड आउट कर देती है। ओके, डियर नेस्ट हैव हेल्ड अ वनर कंपार्टमेंट, उनका जो नेस्ट होता है वो कैसा होता है, सिक्स साइड हेक्सागोनल कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट मतलब डिब्बे डिब्बे टाइप का होता है। ओके, बी बी आल्सो मेक हाइव्स दैट हैव डेंसली पैक्ड हेक्सागोनल, जो बी होती है, बी बी क्या करती है, हाइव्स बनाती है, जो कैसा होता है जिसमें घनी भरी हेक्सागोनल होती है, बहुत सारे बिल्कुल घने भरे हुए हेक्सागोनल कंपार्टमेंट होते हैं। ओके, नेक्स्ट वो क्या करते हैं, कंपार्टमेंट मेड ऑफ काइंड ऑफ वैक्सी सब्सटेंस, एक प्रकार के मोम जैसे पदार्थ से बने होते हैं, उसके जो हमारे हेक्सागोनल कंपार्टमेंट होते हैं उसके जो बीच के, वो किससे बने होते हैं, एक मोम वैक्सी, मोम जैसे सब्सटेंस से बने होते हैं। बीज लाइक ऑन लाइक इन कॉलोनी, बी जो होती है वो कॉलोनी की तरह रहती है, जैसे अंड रहती है एक साथ एक कतार के अंदर, ऐसे ही बी क्या कहती रहती है, कॉलोनी में रहती है। दे स्टोर हनी इन द हाइव, और बी जो होती है क्या करती है, अपने हाइव्स में हनी को स्टोर रखती है, करती है। ओके स्टूडेंट, द I am going to write here some important point in this or on this page, in this page, from in this page. Okay. Thank you.
ostrich and the bone. Beaver's house, each point, lodge. Okay, friend. Okay, turn on the page 176. Our next topic is domestic animal and pets. Domestic animal, animals and pets. Focus, friend. Domestic animal and pets. We will discuss about. Okay, we keep some animals at home as they are useful to us. हम कुछ animals हैं जो अपने घर पर रखते हैं जो हमारे लिए बहुत ही useful होते हैं. We must take care of the domestic animal and pets. हमें करनी चाहिए take care, उनकी देखभाल careful, regularly. Okay, ठीक से करनी चाहिए domestic animal की care हमें ठीक से करनी चाहिए. First, cows are kept in shed. Cow कहाँ रहती है? Kept in shed. Horses in stables. And dogs in kennels. And hen in coops. Okay, student. So, I am going to write here animals and their homes. First, animals. Animals and
bones. Okay, students. Today's homework is homework note down. Homework list down five. List down five. Carnivores. Okay, students, thank you. Have a nice day. We will meet in next video.